औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज हम ई की साउंड सीखेंगे। ई की पहली आवाज है ए। एलिफेंट, हाथी। एग, अंडा। एच, किनारा। स्टेट, जागीर, जायदाद। ई की अगली आवाज है ई। ईगल, औकाब। ईट, खाना। ईयर, कान। इवनिंग, शाम। ई की अगली आवाज है अ। अर्थ, जमीन। अर्न, कमाना। ई की अगली आवाज है आ। आई, आंख। Guys, for more videos, subscribe Asad Alim 40.